तो दोस्तों नमस्कार। आज फिर मिलते हैं आपसे एक नया वीडियो लेके, एक नया नुस्खा लेके। क्योंकि आजकल सर्दी अपने जमाव बिंदु पे आई खड़ी है। बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है, कोहरा इतना घना होता है कि पूछिए मत। तो ये ध्यान रखें कि स्वास्थ्य आपका खराब ना हो। अगर थोड़ी सी हम सर्दी की चपेट में आ जाते हैं तो सबसे पहले हमें जुकाम होता है, खांसी होती है, बलगम हमारे फेफड़ों में जमा हो जाता है, फेफड़े जाम हो जाता है। सर्दी जुकाम ये तो फिर पूछो ही मत, 8-10 दिन के लिए हमें ब्लॉक करके छोड़ देता है। तो आज मैं इसी से बचने के लिए एक बहुत बढ़िया आपको नुस्खा देने जा रहा हूँ कि पहली बात तो भगवान आपको सुरक्षित रखे, स्वस्थ रखे। और फिर भी अगर सर्दी की चपेट में आ गए हैं, आपको सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा हो गया है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आपके लिए मैं ये नुस्खा लेके आया हूँ। इस नुस्खे को बना लोगे तो आपका बलगम कितना ही फेफड़ों के अंदर जाम हो चुका है वो सारा का सारा बाहर हो जाएगा। खांसी हाथों हाथ आपकी खांसी में फर्क पड़ेगा, जुकाम में, सिर दर्द में, सब चीज़ों में आपके फर्क पड़ जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लेनी है आपको इतना सा टुकड़ा दालचीनी का। दालचीनी हमारे गरम मसाला बनाते वक्त काम आती है, और साबुत गरम मसाला घर पड़ा होता है तो उसमें आपको दालचीनी मिल जाएगी। जो ये पेड़ का छिलका होता है, बार्क होता है, तो आपको दालचीनी लेनी है, वो भी इतना सा, यानी 1 इंच लंबा टुकड़ा ले लो आप। बस इस उंगली के आकार का इतना सा। आपको 3 लौंग लेने हैं, वो भी साबुत लेने हैं। 3 लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, लौंग, और इतना सा ही टुकड़ा, इस अंगूठे जैसा इतना सा टुकड़ा आपको लेना है अदरक का। और उसके बाद में आपको एक नींबू लेना है। नींबू को काट कर उसका रस निकाल लेना। रस निकाल लेना किसी कांच के गिलास में, और जो छिलका बचे उस छिलके के छोटे छोटे टुकड़े करके वो भी साथ में डाल देना है। और 200 मिलीलीटर पानी लेके 200 मिलीलीटर पानी में इसको उबालना है, और मंद आंच पे उबालना है। उबलते उबलते जब ये पानी 100 ग्राम के लगभग रह जाए, 70-80 ग्राम तक भी चलेगा, 70-80 ग्राम से 100 ग्राम के बीच में पानी रह जाए तो आप इसको नीचा उतार लीजिए। और आपको उसके बाद में जब ये गुनगुना रहे तो इसको छान लेना है। छान कर जो हमने नींबू का रस निकाला था वो नींबू का रस इसमें डाल लेना है। नींबू का रस पकाना नहीं है। ये सारा नुस्खा बन के पक के तैयार हो जाए उसके बाद में नींबू का रस डाल लेना है, और इसको गुनगुना गुनगुना ही पीना है, चाय की तरह से गरम गरम इसको पीना है। ये आपको सुबह और शाम दोनों टाइम हाथों हाथ बना के नुस्खा और ऐसे ही लेना है। 3 दिन आप ये नुस्खा ले लेंगे तो मेरा दावा है कि आपके कफ, खांसी, जुकाम ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा, पूरा का पूरा ठीक हो जाएगा। आपके फेफड़ों के अंदर बलगम जम गया बुरी तरह से, आपका सांस जो है ऐसे जैसे कागज को फाड़ा जाता है, सांस लेते वक्त ऐसी आवाज आती है, तो ये समझिए कि हमारा फेफड़ा बलगम से भर चुका है। ये दवाई लेंगे, ये जो मैंने नुस्खा बताया, ये नुस्खा लेंगे तो ये मानिए कि आपके फेफड़ों से खुरच खुरच कर बलगम को तुरंत बाहर फेंक देगा। कुछ को सुखा देगा और कुछ बाहर फेंक देगा। आपके 3 दिनों के अंदर फेफड़े एकदम से साफ हो जाएंगे, और आपका सर्दी, जुकाम, बुखार
ये चीज़ें आपके नज़दीक ही नहीं रहेगी, भाग जाएगी आपसे कोसों दूर। ये नुस्खा बना के देखना, 3 दिन पी के देखना और फिर मुझे कमेंट करना, मुझे बताना कि आपने कैसा अनुभव लिया इसका। कल फिर मिलने को तैयार रहें, मैं आपको फिर एक नया नुस्खा देने आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।